हेलो गाइस, वेलकम बैक करते हैं निका पिजन्स क्लब में। गाइस ये भाई ने एक बच्चा लाया था, इसको रंग भी पुराने लगे हुए थे। जब बच्चा लाया था कोई 4 कली का था। ये पार की रिंग भी इसको लगी थी और स्टैंप वगैरह कोई नहीं थी। अब ये पठ बनी है, काफ़ी शानदार पठ बनी है, टैडियो में है, काफ़ी अच्छी इसकी ब्लड लाइन है और इसका पेयर लगाया, काफ़ी अच्छा पेयर है। ये इसके साथ नर लगाया हुआ है, ये भी टैडी क्रॉस में है।